हे गाइस, आप लोग देख सकते हैं कि जैसा कि मेरा पैकेज मेरे हाथ में अमेज़ोन का पैकेट आ गया है। मैंने हेडफोन मंगाया था जेब्रोनिक्स का गाइस, तो वो आ गया है फाइनली। 4 दिन 5 दिन वेट करने के बाद आई हैव गॉट द पैकेज। सो जस्ट वी आर गोइंग टू अनबॉक्स द हेडफोन कि कैसे अंदर बॉक्स में क्या मिलने वाला है, क्या क्या चीज़ें मिलने वाली है और बिल्ड क्वालिटी कैसे होने वाली है। तो हम लोग आगे चलिए बात करते हैं। जस्ट सो लेट्स गो गाइस। ओह गॉड, ओ माय गॉड। और यहाँ पे अंदर आपको बिलिंग देखने को मिल जाती है। मेरे को ऑफर में, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं गाइस, थोड़ा ब्लर हो रहा है, सॉरी, 999 का पड़ा मेरे को टोटल अमाउंट। मतलब 1000 के रुपए के भी अंदर अंदर आ जाता है गाइस। बहुत ही बढ़िया होने वाला है, जैसे कि इसका रिव्यूज़ थे, जैसे कि इसके फीचर्स हैं। तो चलिए देखते हैं। हेयर वी गो गाइस। जेब्रोनिक्स जंबो लाइट वायरलेस नेक बैंड एयरफोन इन द हैंड। और देख सकते हैं इसका पैकेज पीछे ऐसे होने वाला है इसका पैकेट गाइस। कलर तो बहुत ही बढ़िया लग रहा है गाइस। और आप देख सकते हैं इसके कुछ की फीचर्स हैं। 70 आवर प्लेबैक, ओह माय गॉड गाइस, इस तरह का फीचर 70 आवर प्लेबैक वाला कोई भी हेडफोन इस अमाउंट में तो बिल्कुल भी नहीं आता मेरे ध्यान से। अगर वैसा कुछ है गाइस, अगर आता है इस अमाउंट में इस तरह का प्लेबैक बैकअप के साथ, तो प्लीज़ गाइस मुझे पिंग करें और मुझे कमेंट में इनबॉक्स ज़रूर करें गाइस। और गाइस गेमिंग मोड लो लेटेंसी मोड है, जैसा कि आप देख सकते हैं गाइस। और ब्लूटूथ वर्जन 5.2 है, जो बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। बहुत ही बढ़िया सी कनेक्शन होने वाली है। जेब्रोनिक्स फॉर लाइफ गाइस। और यहाँ पे सबसे बेस्ट गाइस इसका एनवायरमेंटल नॉइस कैंसिलेशन होने वाला है गाइस। जंबो लाइट आप लोग जाके ले सकते हैं गाइस। अगर आप लोगों को ऑर्डर करना है गाइस, तो मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा गाइस। आप लोग जाके वहाँ से ऑर्डर कर लेना गाइस। इतने कलर्स इसके आते हैं गाइस। ब्लैक है, ग्रीन है, ग्रे है, नेवी है। देख सकते हैं गाइस, मैंने तो नेवी ऑर्डर किया गाइस। इट्स लुक सो नाइस गाइस फॉर मी। जस्ट मुझे आप बताना कि आपकी चॉइस क्या है, कौन सी कलर है गाइस। और अब हम लोग चलते हैं, इसको फाइनली ओपन करने वाले हैं गाइस। इसको ओपन करने के लिए, सॉरी मैं सिंगल हूँ गाइस, तो इसका बिल्ड क्वालिटी के बारे में अगर बात करूँ तो बहुत ही बढ़िया होने वाला है। बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा, प्लास्टिक है, प्लास्टिक मटेरियल से कुछ बना है। और इनसाइड इसका देखिए, ये वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन बटन और पावर बटन। और गाइस इसको कनेक्ट करने के लिए गाइस ये मिडिल वाले पावर बटन को दबा के रखना पड़ता है। और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लाइट ऑन हो गई है, इसका मतलब पावर कनेक्टेड हो गया है, पावर ऑन हो गया है, सॉरी। और यहाँ पे जंबो लाइट की मॉडल ब्रांडिंग मिलती है और यहाँ पे जेब्रोनिक्स की ब्रांडिंग मिलती है। और गाइस यहाँ पे इसका मैग्नेट मिल जाता है, जो कि मैं कहूँगा एवरेज है, वैसे स्ट्रॉन्ग नहीं है बट बहुत जल्दी खुल जाता है गाइस। और यहाँ पे इसकी फुल फ्लेक्सिबल है, बहुत ही बढ़िया होने वाली बिल्ड क्वालिटी। वैसे कुछ आपको हेवी नहीं लगने वाला अगर आप नेक में टांग के रखते हो ऑल द डे लॉन्ग। सबसे इसका की फीचर है गाइस, मेन फीचर है गाइस, मेन हाईलाइट्स है इसका बैटरी से गाइस। सो अब देख सकते हैं कलर बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारा लग रहा है इसका कॉम्बिनेशन गाइस। मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कैसा लगा आप लोगों को। सो ऐसे मैं वीडियोस आपके लिए बनाते रहूँ, तो प्लीज़ मुझे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें गाइस। और देख सकते हैं, और 7 दिन आप लोगों को वेट करना पड़ेगा मुझे भी, कि इसका मैं रिव्यू दे सकूं कि किस तरह ये वर्क कर रहा है आप लोगों के लिए। 1000 के अंदर ये वर्दी है कि नहीं। सो गाइस अभी के लिए थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप भी ऐश करें, खुश रहें।